الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين صدق الله العلي العظيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما مثلي ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل بنى دارا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية فجعل الناس يطوفون له ويعجبونه ويقولون هلا وضعت هذه اللبنة فأنا تلك اللبنة وأنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي رواه مسلم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات گرامی ہماری آج کی گفتگو میں تصور دین تصور مذہب اور ریلیجن کا کانسیپٹ اور سیکولرزم کے جو خدشات ہیں اور مختلف اشکالات ہیں تو ان کے حوالے سے انشاءاللہ میں اپنی گفتگو آپ کے سامنے رکھوں گا اللہ رب العالمین ہمیں دین کے اس کامل تصور کو سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو بنانے اور سنوارنے کی توفیق نصیب فرمائے یہ انتہائی اہم موضوع ہے اور بالخصوص متدین افراد کے لیے دین سے وابستہ لوگوں کے لیے دینی تحریکات کے کارکنان کے لیے اس کی اہمیت اور بھی زیادہ دو چند ہو جاتی ہیں کہ ان کا تصور دین کیا ہے کہ وہ دین کے حوالے سے قرآن کریم اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سنت کے حوالے سے اس کی جامعیت اس کی اکملیت کو کیا پوری طرح سمجھ رہے ہیں یا اس کو سمجھنے سے قاصر ہیں ایک اور لحاظ سے بھی اس کی اہمیت انتہائی مسلم ہے وہ یہ ہے کہ کمیونزم اور سوشلزم عالمی سطح پر زوال پذیر ہوئے اور مختلف ازم مختلف نظریات مختلف تصورات کہ جو اسلام کے مقابلے کے طور پر اٹھے اور وہ زوال پذیر ہوئے اور شکست کھا گئے لیکن ہمیں سیکولرزم کی جو اصطلاح ہے اور سیکولرزم کا جو پورا تانا بانا ہے یہ ہمیں مسلسل ترقی کرتا ہوا نظر آتا ہے اور یہ ایک ایسے دیو اور ایک ایسے عفریت کی شکل اختیار کر گیا ہے کہ جو اچھے بھلے مسلمان گھرانوں کو اور دین سے وابستہ افراد کو اور متدین افراد کو ان کے تصور دین کو جو ڈسٹرب کر رہا ہے اسلام کے مختلف ماڈلز اسلام کے مختلف لوگوں کے لیے نمونے پیش کیے جاتے ہیں کبھی ماڈرن اسلام کی بات ہوتی ہے تو کبھی صوفی اسلام کی بات ہوتی ہے اور حقیقت میں اسلام کے جو بھی نئے مختلف ماڈل پیش کیے جاتے ہیں تو ان کے پیش نظر یہی چیز ہوتی ہے کہ جو اسلام کا ایک جامع تصور ہے جو اسلام کا ایک کامل تصور ہے وہ جامع تصور اور وہ کامل تصور لوگوں کے دل و دماغ سے محو ہو جائے وہ جامع اور وہ کامل تصور لوگوں کے دل و دماغ سے نکل جائے اس کو زائل کرنے کے لیے اس کو نکالنے کے لیے مختلف شکوک و شبہات اور مختلف اشکالات وہ لوگوں کے دل و دماغ میں ڈالے جاتے ہیں اور اس کا نتیجہ اور اس کا شاخصانہ یہ ہوتا ہے کہ دین سے وابستہ افراد لیکن تصور دین الگ الگ ہونے کی بنیاد پر وہ متحد نہیں ہوتے ان میں یکجہتی نہیں ہوتی اور وہ ایک دوسرے کے لیے ممد و معاون نہیں بنتے وہ ایک دوسرے کے ساتھی اور مددگار نہیں بنتے اس لیے ہمیں اس چیز کو ضرور سمجھنا چاہیے کہ تصور دین کیا ہے دین کا کامل تصور کیا ہے اور ریلیجن کی اصطلاح اور مذہب کی اصطلاح کہ جو ایک چھوٹے ایک مخصوص دائرے کے اندر استعمال ہوتی ہیں کیا یہ اصطلاح دین کے متبادل کے طور پر استعمال ہو سکتی ہے کیا سیکولرزم جو ہے وہ ہمارے تصور دین کے متبادل کے طور پر کیا وہ
पेश किया जा सकता है और क्या उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारी जा सकती है। सेकुलरिज्म जवाल पज़ीर नहीं है बल्कि मुसलसल तरक्की कर रहा है, और ये तरक्की की जो सूरत है कहीं तो सरीह तौर पर सेकुलरिज्म और लिबरलिज्म के नाम से है, और कहीं नाम सेकुलरिज्म का नहीं है, नाम लिबरलिज्म का नहीं है, मुख्तलिफ और नामों से, मुख्तलिफ और तरह की ताबीरात से। लेकिन हमें ये नज़र आता है कि बुनियादी कॉन्सेप्ट और उसका बुनियादी तसव्वुर और बुनियादी थीम वही है कि जो सेकुलरिज्म की है, और ये सेकुलरिज्म निज़ाम अखलाक में भी, ये निज़ाम मईशत व मुआशरत में भी, ये सेकुलरिज्म हमारे निज़ाम तालीम के अंदर भी, और ये हमारे पूरे समाजी ढांचे के अंदर ये सिरायत कर गया है। इसलिए कि ये एक ऐसा तसव्वुर है और ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि जो सिर्फ नज़री बात नहीं करता बल्कि प्रैक्टिकली अमली ये लोगों के दिलो दिमाग को तब्दील कर रहा है, ये लोगों के निज़ाम अखलाक को और निज़ाम तमद्दुन को ये तब्दील कर रहा है। जैसे मगरबी जमहूरीत के नाम से, जैसे दीन और दुनिया की तफरीक और तकसीम और सनवियत के नाम से, सेकुलरिज्म को अगर हम समझना चाहें, और मैं अपनी इस गुफ्तगू के अंदर आगाज़ में मैं ये चाहूँगा कि सेकुलरिज्म के हवाले से हमारी बात हो, और उसके बाद इस्लाम का नुक्ते नज़र, और उसके बाद तसव्वुर दीन, कामिल तसव्वुर दीन, उसको हम बाद में समझें। पहले हम इस बातिल तसव्वुर को, और जो हमारे लिए एक ख़तरे की सूरत में हमारे सामने मौजूद है, पहले उस ख़तरे को हम समझें, और उसके बाद इस्लाम के सही तसव्वुर को हम अपने सामने रखें। सेकुलरिज्म एक मुकम्मल मगरबी तर्ज़ फ़िक्र है कि जो दीन को ज़िंदगी से अलग कर देता है, कि दीन का हमारी अमली ज़िंदगी में कोई काम नहीं है, निज़ाम रियासत, निज़ाम सियासत, इज्तिमाई निज़ाम, अखलाकी निज़ाम, तालीमी निज़ाम, किसी के लिए भी बुनियाद दीन नहीं होना चाहिए। सेकुलरिज्म का बुनियादी जो नज़रिया है वो ये है, और आसान अल्फाज में ये बात कही जाती है कि सेकुलरिज्म असल में लादीनियत की एक इंतहा का नाम है। यानी एक तरफ अगर हम इस बात को देखें कि एक तसव्वुर और एक कॉन्सेप्ट वो है कि जो ईसाइत में मौजूद था, और जिसमें ईसाइत में पोप और पादरी को खुदाओं के इख्तियारात तक दे दिए गए थे, ये इंतहा पसंदी की वो सूरत थी कि जो अहबार और रुहबान की सूरत में हमारे सामने थी, और ये भी कोई मुतवाजिन अकीदा नहीं था, ये कोई मोतदिल बात नहीं थी। और दूसरी तरफ इंतहाई अकीदा और इंतहाई तसव्वुर और इंतहा पसंदी का रुझान वो क्या आया कि जिसमें दीन को दुनिया के तमाम दायरों से अलग कर दिया गया, कि दीन का दायरा बिल्कुल अलग है और दुनिया का दायरा बिल्कुल अलग है। सेकुलरिज्म का बुनियादी माखज़ क्या है, इसका बुनियादी सबब क्या है, सेकुलरिज्म के लिए मुहर्रिकात क्या थे, सेकुलरिज्म क्यों आया? सबसे पहली बात तो, और इसको हम तफसील से ज़िक्र करेंगे, कि तहरीफ शुदा ईसाइत, कि ईसाइत की तालीमात के जिनमें तहरीफात की गई और जिन तालीमात को तब्दील कर दिया गया, और उसके नतीजे में जो एक मजहबी इंतहा पसंदी और शिद्दत की लहर आई, और फिर उसके रद्दअमल में सेकुलरिज्म, और फिर उसके बाद लिबरलिज्म की एक पूरी तहरीक हमारे सामने आ गई। और जाहिर बात है कि उस पहले वाली मजहबी इंतहा पसंदी के जिसमें सब कुछ पोप और पादरी का था, कि जिसमें मजहबी किताबों की तशरीह का भी सिर्फ उनको हक हासिल था, कि जिसमें हर तरह का इज्तिमाई निज़ाम वो चर्च और कलीसा के गिर्द घूमता था, यहाँ तक कि कोई नया नज़रिया, इल्मी नज़रिया, कोई नई साइंस की बात भी अगर पेश की जाती थी तो उसको कलीसा से उसके लिए कबूलियत का होना इंतहाई ज़रूरी था, कि अगर कलीसा से उसके लिए कबूलियत नहीं है तो वो बड़े से बड़ा साइंसदान क्यों ना हो, वो कोई बड़े से बड़ा आलिम फाजिल क्यों ना हो, वो अपने इल्म और फ़न में बड़ी महारत रखने वाला क्यों ना हो, लेकिन इसके बावजूद चूँकि चर्च और कलीसा उसे फासिक और फाजिर करार देते तो उसकी बुनियाद पर वो काबिले गर्दन जदनी करार पाता। और हमें दुनियाई ईसाइत की तारीख़ में हमें ऐसे वाक़यात मिलते हैं
कि जिनमें मुख्तलिफ साइंसदानों को इसी बुनियाद पर मौत के घाट उतार दिया गया और उनको सजाएं सुनाई गईं, इसलिए कि उनकी जो तहकीकात थी और उनके जो साइंसी नज़रियात थे उसे चर्च और कलीसा की तरफ से और उसे पोप और पादरी की तरफ से कबूलियत हासिल ना हो सकी, और जब उनकी तरफ से कबूलियत हासिल नहीं हुई तो उसके नतीजे में वो काबिल गर्दन जदनी करार पाए। तो ये एक इंतहा थी, और इस इंतहा के ख़िलाफ़ चर्च से और कलीसा से ही एक आवाज़ उठी, और वो आवाज़ किस किस की थी? वो मार्टिन लूथर की थी, कि जो ख़ुद एक पादरी था। और उसके बाद हुआ क्या कि फिर वो तहरीक इस्लाह मज़हब, ख़ुद मार्टिन लूथर इस बात के बारे में नहीं जानता, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने खुतबा इलाहाबाद सदारती खुतबे में ये बात ज़िक्र की कि ख़ुद मार्टिन लूथर इस हकीक़त को नहीं जानता था, वो इस बात से नावाकिफ़ था कि उसकी ये तहरीक इस्लाह मज़हब ये दुनिया ईसाइत के अंदर कितनी बड़ी दरार और कितनी बड़ी खलीज जो है वो पैदा कर देगी, और उसके नतीजे में पोप और बादशाह का दायरा बिल्कुल अलग अलग हो जाएगा, कि जिसके नतीजे में मज़हब अलग और जिसके नतीजे में रियासत बिल्कुल अलग हो जाएगी। पोप वेटिकन सिटी में बिठा दिया गया पोप को, और बादशाह के लिए इख्तदार और इख्तियार और मन चाही और उसकी अपनी पसंद और उसकी अपनी तलब और ज़रूरत के मुताबिक जो भी वो चाहे और जिस तरह भी चाहे वो निज़ाम इख्तियार को और निज़ाम इख्तदार को उन उसूलों पर वो ढाले और उसके मुताबिक वो इख्तदार को इस्तेमाल करे। तो मैंने ये बात ज़िक्र की कि सबसे बुनियादी सबब, सबसे बड़ा सबब और मुहर्रिक जो था वो क्या था? वो तहरीफ शुदा ईसाइत थी। इसी तरह कलीसा का दीनी, सियासी और माली उमूर में अपनी हदूद से तजावुज़ कर लेना, जो उसकी अपनी एक जायज़ हद थी उससे तजावुज़ करना, और हर जगह मजहबी इंतहा पसंदी की सूरत में दखील हो जाना, और उसके नतीजे में लोग उकताहट का शिकार भी हुए और बगावत का शिकार भी हुए। और यही वो इंतहा थी कि जिसके नतीजे में मार्टिन लूथर की तहरीक इस्लाह मज़हब शुरू हुई। इसी तरह कलीसा और जदीद इलम के दरमियान एक कशमकश का आगाज़ हुआ कि जिसके नतीजे में ये तफरीक और ये दुई और ये सनवियत बढ़ती चली गई। एक बड़ा बुनियादी मुहर्रिक सेकुलरिज्म के लिए मुहर्रिक और बुनियादी असबाब में से वो इनकलाब फ्रांस भी था, कि उसके नतीजे में भी एक नेशन स्टेट और एक कौमी रियासत वजूद में आई, और ये आहिस्ता आहिस्ता ये कदम बढ़ते चले गए कि जिसके नतीजे में क्या था कि जिसके नतीजे में दीन और दुनिया की सनवियत, दीन और दुनिया की तफरीक वो हमारे सामने आ गई। एक बड़ा बुनियादी सबब इसमें नज़रिया इर्तिका का भी है कि उसके नतीजे में भी ये खलीज मज़ीद गहरी होती चली गई। मैंने ये बात ज़िक्र की कि यूरोप में दुनिया ईसाइत में इस्लाह मज़हब की जो तहरीक थी मार्टिन लूथर की, इस तहरीक ने ईसाई वहदत को टुकड़े टुकड़े कर दिया, ईसाई वहदत को इसने पारा पारा कर दिया, और इसकी कोख से सेकुलरिज्म का ये इफरीत वजूद में आया। सेकुलरिज्म एक ऐसा नज़रिया है कि जो इल्म, तहजीब, अखलाक, मईशत, मुआशरत, समाज, इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी, निज़ाम रियासत, फ़नून लतीफ़ा, हर चीज़ पर यह असरानंदाज होता है। सेकुलरिज़म कोई मामूली फितना नहीं है, ये कोई छोटी और कोई मामूली बात नहीं है, ये एक ऐसे नज़रिए का नाम है कि जिसकी बुनियाद पर हर जगह अमली ज़िंदगी में, कि जिसकी बुनियाद पर हमें इस्लाम के मुतवाजी और इस्लाम से मुतसादिम नज़रियात और उनका तआमुल हमें दिखाई देता है। इसी तरह तहरीफ शुदा ईसाइत की जब हम बात करते हैं तो ये हकीकत हमारे सामने है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ बाज़ गलत अक़वाल मंसूब किए गए, और वो गलत अक़वाल क्या हैं? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब किया गया कि कैसर को कैसर का हक़ दो और अल्लाह को अल्लाह का हक़ दो। हम समझते हैं कि ये कौल और इसकी निस्बत गलत है। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ ये कौल मंसूब किया गया कि ये मुमलिकत मेरी जहाँ, मेरा दुनिया, मेरी दुनिया नहीं है, यह मेरा जहाँ नहीं है।
इसी तरह रहबानियत, इसी तरह मौजज़ात और खुराफात, मुख्तलिफ मूर्तियाँ, तस्वीर कशी बुत और बख्शिश के परवाने, और एक ऐसा गलत एतिकाद और गलत अकीदा, वो इसके नतीजे में वजूद में आया कि जिसने दुनियाई ईसाइत के अंदर तफरीक पैदा कर दी। हम अगर सेकुलरिज्म की बात करें, सेकुलरिज्म अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ है, अरबी में इसके लिए इल्मानिया का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। इसका सही तर्जमा अगर करना हो तो लादीनियत या दुनियावियत। दुनियावियत का लफ्ज़ जब हम इस्तेमाल करते हैं, यह आखिरत के मुकाबले में नहीं है बल्कि दीन के मुकाबले में है। तो यहाँ दुनियावियत से मुराद क्या है? यहाँ इससे मुराद ये है कि ये एक ऐसा तसव्वुर है कि जिसमें दीन का कोई तसव्वुर ना हो और दीन की बुनियाद पर आमाल का कोई वजूद ना हो। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका में सेकुलरिज्म की तारीफ जो है वो यूँ की गई है कि ये एक ऐसी इज्तिमाई तहरीक है जो आखिरत के बजाय लोगों के सामने अकेली दुनिया ही को हदफ और मकसद के तौर पर पेश करती है, कि जिसमें आखिरत का तसव्वुर नहीं होता, कि जिसमें बाबर बेश कोश के आलम दोबारा नीस्त, कि बस दुनिया ही की ज़िंदगी है और आखिरत का कोई तसव्वुर नहीं है और उसकी बुनियाद पर जवाबदेही का कोई एहसास नहीं है। और जब ये एहसास दिलो दिमाग से निकल जाता है तो फिर आमाल में सुधार नहीं आता, फिर आमाल में निखार नहीं आता, फिर जवाबदेही का एहसास नहीं होता, फिर एक गैर मरई ताकत अल्लाह रब्बुल आलमीन की कि उसके सामने जवाबदेही का एहसास और आमाल के पूछे जाने का एहसास और अल्लाह ताला के अहकाम और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी के गुजारने और संवारने का एहसास, तो ये सब चीज़ें क्या होती हैं? ये ख़त्म हो जाती हैं। जब ये तहरीक बरपा हुई उस वक्त वस्ती आहद के लोग दुनिया से शदीद नफ़रत और आखिरत की तरफ शदीद रग़बत रखते थे, और मगरबी बेदारी के नतीजे में एक रद्दअमल की सूरत में, मैंने ये बात पहले ज़िक्र की कि एक तरफ मजहबी इंतहा पसंदी थी, वो मजहबी इंतहा पसंदी के जिसके नतीजे में जदीद इल्मी तसव्वुरात को भी अपने मद्द मुकाबिल कलीसा ने बना लिया, कि जिसके मुकाबिल कि जिसकी वजह से वो मजहबी इंतहा पसंदी ज़िंदगी के तमाम शोबों के अंदर दखील हो गई जो उसका हक़ नहीं था। और इसमें रद्दअमल के तौर पर ख़ुद ईसाइत में से ही मार्टिन लूथर की सूरत में एक ऐसा फ़र्द उठा कि जो ख़ुद एक पादरी था और तहरीक इस्लाह मज़हब के नाम पर उसने अपनी इस तहरीक का आगाज़ किया, और इसकी कोख से हमें ये सनवियत, दीन और दुनिया की तफरीक और चर्च और कलीसा और रियासत का अलग अलग दायरा, और इसके अंदर एक ऐसी खलीज के जो आज तक दुनिया ईसाइत उसे पाट नहीं सकती और उसे ख़त्म नहीं कर सकती। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में कलिमा जो सेकुलर है तो उसकी तशरीह की गई कि सेकुलर दुनियावी या मादी चीज़ को कहते हैं कि जो दीनी या रूहानी ना हो, दुनियावी या मादी चीज़ के जो दीनी या रूहानी ना हो, जैसे सेकुलर तालीम, जैसे सेकुलर फन मौसीकी, जैसे सेकुलर सल्तनत, जैसे कलीसा की मुखालिफ हुकूमत। तो इसका मतलब ये है कि सेकुलरिज्म में हुआ क्या कि ईमान और इबादात की हर शक्ल का ऐसा तसव्वुर के जिसमें वो इज्तिमाईयत पर असरअंदाज हो उसका इनकार कर दिया गया कि हाँ इनफिरादी ज़िंदगी में ठीक है लेकिन इज्तिमाई ज़िंदगी पर वो असरअंदाज हो और उसकी बुनियाद पर निज़ाम अखलाक वजूद में आए, उसकी बुनियाद पर निज़ाम रियासत वजूद में आए, निज़ाम अखलाक वजूद में आए, इसकी कामिल नफ़ी की गई। तो ईमान और इबादत की हर इज्तिमाईयत पर असरअंदाज होने वाली सूरत और शक्ल का इनकार किया गया। दुनियावी ज़िंदगी के लिए ये मुअस्सर नहीं है, दीन दुनियावी ज़िंदगी के लिए मुअस्सर नहीं है। दीन को अखलाक व तरबियत की बुनियाद नहीं होना चाहिए, ये सेकुलरिज्म का नतीजा है। और इसको हम यूँ कह सकते हैं अरबी में कि फसलुद्दीन आन दौला और फसलुद्दीन आन हयात,
कि दीन को रियासत से बिल्कुल अलग कर देना और दीन को ज़िंदगी से, इज्तिमाई ज़िंदगी से बिल्कुल अलग थलग कर देना कि वो इज्तिमाई ज़िंदगी पर असरअंदाज नहीं हो सकता। इसी तरह दीनी एतबारात हुकूमत में दखील नहीं हो सकती, निज़ाम रियासत और निज़ाम इज्तिमाईत में उसका कोई अमल दखल नहीं है। इसके नतीजे में क्या हुआ, मादियत वजूद में आई कि जिसमें रूहानियत ना हो, कि जिसमें अकीदा ना हो, मादियत वजूद में आई। इसके नतीजे में क्या हुआ, इंसान परस्ती वजूद में आई, ह्यूमनिज्म के इंसान अपनी ज़ात का खुद खुदा है और इंसान अपनी मनचाही ज़िंदगी गुजार सकता है, उसको किसी और निज़ाम, उसको अल्लाह ताला की तरफ से किसी और इज़्म की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो अपनी मनचाही ज़िंदगी गुजार सकता है। सेकुलरिज्म असलन एक इज्तिमाई निज़ाम अखलाक भी है और सेकुलरिज्म फ़ी नफ्सी ही अपनी ज़ात में ये एक तसव्वुर दीन भी है, ये एक मज़हब का तसव्वुर है, ये एक गोया एक रिलीजन का एक महदूद दायरे के अंदर एक तसव्वुर जो है वो मौजूद है। यूरोप में ईसाइत आई और फिर उसमें तहरीफ की गई। यानी हमें जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं तो ये बात हमारे सामने आती है कि रूमी पेशवाओं ने अपने ज़ेर नगीं इलाक़ों में ईसाइत की जद्दोजहद का उन्होंने क़लअ खमा किया और बहुत मज़ालिम ढाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़ुरान करीम में अस्हाबुल उख़दूद का भी तज़किरा किया और ज़ूनवास यहूदी का तज़किरा जो है वो किया गया और इसी तरह तुब्बा का तज़किरा किया गया। यानी ये वो औक़ात हैं कि जिनमें पूरी की पूरी इज्तिमाईयत और पूरी की पूरी रियासत यमन की कि वहाँ पर किस तरह दीन की तब्दीली जो है वजूद में आती है और वो मजालिम के जब अपनी इंतहा तक पहुँचे कि जिसके नतीजे में उस वक्त का एक बरहक दीन दुनिया ईसाइत में क्या था, ईसाइत बरहक था यहूदियत के बाद, लेकिन रूम में और रूम के ज़ेर नगी इलाक़ों में कि जहाँ यहूदियत मौजूद थी तो वहाँ ईसाइत के लिए और इनके पेशवाओं के लिए इंतहाई मजालिम उन पर ढाए गए और हर किस्म के पुरतशद्दुद तरीक़ों को इख्तियार किया गया। लेकिन दूसरी तरफ हमें नज़र आता है कि मुख्तलिफ मुबल्लिगीन, ईसाई मुबल्लिगीन वो ईसाइत की तबलीग करते रहे, जिसमें बड़ा उस वक्त उस ज़माने में पाल का नाम जो है बड़ा मशहूर और मारूफ है कि वो ईसाइत की तबलीग का काम करता रहा और यहाँ तक कि उसके नतीजे में क्या हुआ कि शहनशाह कुस्तुनतीन ने उसने नए दीन को कबूल कर लिया। नया दीन क्या था, ईसाइत का। और यहाँ तक कि हमें उन तारीख़ी रिवायात में नज़र आता है कि इस शहनशाह को कुस्तुनतीन को बपतिस्मा दिया गया उसके बिस्तर पर और उसे ईसाइत में दाखिल किया गया। और ये बड़ा खुशी का दिन था कि इसलिए कि यानी इब्तिदाई हमें नज़र आता है कि तीन सदियों तक जो मजालिम ढाए गए, जो तकलीफ़ें दी गईं और जो ईज़ाओं का और मुसीबतों का और तकलीफ़ों का एक भरपूर ना रुकने वाला सिलसिला जो है वो जारी रहा। अब उसके बाद जाकर कि जब पहली मसीही कौंसिल जो है वो नेकिया के मकाम पर 325 ईस्वी में इसका इनेकाद हुआ और उस वक्त फिर मसीहियत को रूमी सल्तनत का कानूनी अकीदा जो है वो करार दिया गया। जाहिर बात है कि ये मौका दुनिया ईसाइत के लिए इंतहाई खुशी का था, इसलिए कि भरपूर मजालिम के सिलसिले के बाद अब ये वक्त उन पर आया था कि जिसमें उनकी तमाम तरजद्दोजहद को और उनकी तालीमात को बाकायदा एक रियासती इंतज़ाम व इंसिराम की सूरत में उसे तस्लीम किया गया। अब नया ईसाई दीन उसने रोमन इम्पेरियलिज्म से और मुख्तलिफ अक्वाम से उसने शदीद असरात कबूल किए। यूनान में देवमालाई किस्से हमें नज़र आते हैं, किस्से कहानियाँ वहाँ मौजूद थे, तहारत की मनघड़त रसूमात मौजूद थी, माबूद का तसव्वुर ये मौजूद था कि माबूद मर गया और उसके बाद वो माबूद फिर से ज़िंदा हुआ और उसे फिर से ज़िंदगी मिली। इसी तरह कंवारी माँ का तसव्वुर जो हामिला हो जाए, इसी तरह मौसम बहार में
मज़हबी तकरीबात, इसी तरह सर्दियों की आमद पर मज़हबी तकरीबात, इसी तरह शयातीन का अजीबोगरीब तसव्वुर, फरिश्तों का अजीबोगरीब तसव्वुर, मखसूस मुक़द्दस अफराद का अजीब और नाआशना तसव्वुर, ये हमें इस यूनानी, रूमी और ईसाई जब असरात एक दूसरे पर वाक़े हुए हैं तो उसके नतीजे में हमें ये तसव्वुरात मिलते हैं। यूनान में तवहुमात बकसरत थे, यानी उन तसव्वुरात में अजीब व गरीब तसव्वुरात क्या थे कि उनके तसव्वुरात में ये बात भी शामिल थी, वो ये समझते थे कि जिस तरह दुनिया में हमारे हुक्मरान आपस में लड़ते हैं, शहज़ादे आपस में लड़ते हैं, इख्तदार के लिए जंगें होती हैं, तो वो ये तसव्वुर रखते थे कि इसी तरह आसमानों में खुदा भी लड़ते हैं और इसी तरह आसमानों में खुदाओं की भी माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह के आपस में उनकी लड़ाई झगड़े होते हैं। तो ये उनके मज़हबी तसव्वुरात हैं और इन मज़हबी तसव्वुरात में अल्लाह ताला की तरफ से, खालिक की तरफ से, माबूद और मुता की तरफ से कोई ऐसा कायदा ज़ाबता उन पर लाजिम नहीं था कि जिसके मुताबिक वो अपनी ज़िंदगी गुजारें, वो किसी चीज़ के पाबंद नहीं थे। शेखुल इस्लाम अहमद तकीउद्दीन इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह इसी कैफियत को ताबीर फरमाते हैं और वो फरमाते हैं कि ईसाइयों ने दो अदियान को मिलाकर एक नया दीन बनाया। दो अदियान को मिलाकर, एक अंबिया और मुआहिदीन का दीन था और दूसरा मुशरिकीन का दीन था। इन दोनों तसव्वुरात को गड़मट करके और इनको खल्त मल्त करके उन्होंने एक नए दीन की बुनियाद रखी, इसलिए कि तीन सदियों तक दुनिया ईसाइयत मغلوب रही और उन्हें इख्तदार नहीं मिला, उन पर मजालिम ढाए गए और उनकी मजहबी किताबों में तहरीफ होती रही और हर एक पोप और पादरी के पास अपना अपना नुस्खा मौजूद रहा और एक अरसे तक इस बात का तायुन नहीं हो सका, ये बात तय नहीं की जा सकी कि आखिर अनाजील जो है या इंजील जो है वो कौन सी मुस्तनद है और कौन कौन सी गैर मुस्तनद है। हम जब सेकुलरिज्म की बात करते हैं या रिलीजन की इस्तिलाह हमारे सामने इस्तेमाल होती है तो रिलीजन जो है ये भी एक मॉडर्न वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, एक मगरबी इस्तिलाह है और किसी हद तक जो मज़हब का एक तसव्वुर है, अरबी में ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अपने एक महदूद माने के अंदर, तो रिलीजन किसी हद तक उस माना और मफहूम के मुताबिक जो है वो हम ये कह सकते हैं कि उसका मुतरादिफ है, उसके मुतरादिफ के तौर पर ये इस्तेमाल होता है। बाकी जो तसव्वुर दीन है वो इंतहाई अलग है और वो बिल्कुल एक अलग कामिल और एक जामे तसव्वुर है कि जो हमें क़ुरान करीम में भी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सुन्नत में भी हमें यह नज़र आता है। ईसाइत के दो नज़रियात ने यूरोप में लादीनी तहजीब के इर्तिका में बहुत अहम किरदार अदा किया। वो दो बुनियादी तसव्वुरात क्या थे कि जिसके नतीजे में लादीनी तहजीब और सेकुलरिज्म जो है वो परवान चढ़ा और ये दो नज़रियात उसके लिए मुमित व मुआविन करार पाए। सबसे पहला नज़रिया और अकीदा ये था कि इंसानियत में खुदा की ज़ात और सिफात जो हैं वो हुलूल कर सकती हैं और इसके नतीजे में ह्यूमनिज्म का एक पूरा फ़लसफ़ा वजूद में आया कि इंसान अपनी ज़ात में ख़ुद खुदा है। और यहाँ तक इन तसव्वुरात में हमें नज़र आता है, वो ये कहते हैं कि एक वक्त ऐसा आएगा कि इंसान अपनी मौत पर भी काबू पा लेगा, एक वक्त ऐसा आएगा कि इसके लिए कुछ भी करना नामुमकिन नहीं रहेगा, इसके लिए कुछ भी करना महाल नहीं होगा। और फ्रेडरिक विलियम नेट्शे के तसव्वुर के मुताबिक कि जो उसने सुपरमैन का एक कॉन्सेप्ट दिया, सुपरमैन सिर्फ एक कैरेक्टर का नाम नहीं है कि जो बच्चों के लिए कार्टून्स की सूरत में हमारे सामने, बल्कि एक ऐसा तसव्वुर और एक ऐसा कैरेक्टर के जो कुछ भी कर सकता है कि जिसकी दस्तरस में और जिसके कब्ज़े कुदरत में सब कुछ है। और ये ह्यूमनिज्म के उस कॉन्सेप्ट की ये मेराज है, ये उसकी सबसे इंतहाई और सबसे बाला शक्ल है और इसके नतीजे में इंसान परस्ती का, इसके नतीजे में अल्लाह ताला से बगावत का, इसके नतीजे में किसी खालिक के तसव्वुर के ना होने का एक कॉन्सेप्ट जो है वजूद में आ गया कि इंसान खुदाई इख्तियारात हासिल कर सकता है। और इसका लाजिमी नतीजा क्या है कि फिर ये इंसान अपने लिए खैर और शर का ख़ुद मालिक है,
इसे खैर और शर के लिए किसी बालाई कायदे और जाब्ते की ज़रूरत नहीं है। उसे किसी मुता और उसे किसी खुदा और किसी रब माबूद और इलाह की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो अपने लिए खैर और शर का रास्ता ख़ुद मुतय्यन कर सकता है, वो अपनी मनचाही ज़िंदगी गुजार सकता है। यूरोपी ईसाइयों ने बिलाखिर इस अकीदे को जुज़वी तौर पर इब्तिदाअन और फिर कुल्ली तौर पर इसको कबूल कर लिया, और इसका नतीजा क्या निकला? इसका नतीजा ये निकला कि अब कहते हैं कि एक है खुदा की बादशाहत। खुदा की बादशाहत क्या है? वो कवानीन फितरत के मुताबिक है, वो नेचुरल लॉज के मुताबिक है, फितरी कवानीन के मातहत है। और दूसरी तरफ है इंसानी बादशाहत। इंसानी बादशाहत क्या है? इंसान के आमाल, उसके अफ़ाल और उसकी ज़ाहिरी कैफियत, तो कहते हैं ये इंसानी बादशाहत है। अब अगर हम इस बात को आगे बढ़ाएं कि निज़ाम रियासत में और इज्तिमाई निज़ाम में ये चीज़ कैसे दखील हुई, एक मज़बूत सल्तनत, एक मज़बूत कलीसियाई निज़ाम के लिए इंतहाई नागुज़ीर है। और इसी की बुनियाद पर क्या हुआ कि शहनशाह की सेकुलर हुकमरानी को पोप की मज़हबी ताईद की ज़रूरत है, कि शहनशाह की जो हुकमरानी है, सेकुलर हुकमरानी है, उसको पोप की मज़हबी ताईद हासिल हो। और मज़हबी ताईद इन मानों में हासिल हो कि बादशाह को, शहनशाह को अपनी मनचाही, अपने तसव्वुरात और अपने एतिकादात के मुताबिक निज़ाम रियासत को और निज़ाम मुमलिकत को चलाने का उसको पूरा इख्तियार हासिल है। और इस फ़लसफ़े के नतीजे में क्या हुआ कि खुदा की बादशाहत सुकड़ती चली गई और जो इंसानी बादशाहत थी, इंसानी बादशाहत का दायरा वसी होता चला गया। 16वीं सदी ईस्वी में मार्टिन लूथर की तहरीक ने आगे चलकर लिबरलिज़म के इर्तिका का सबसे बड़ा सहारा उसने फराहम किया। मार्टिन लूथर की तहरीक इब्तिदान मजहबी जज्बे से शुरू हुई और के जिसके नतीजे में इब्तिदान सेकुलरिज्म और फिर उसके बाद लिबरलिज्म ने इसको मज़ीद तकवीत दी। और लिबरलिज्म की सूरत में हमारे सामने उसकी एक भयानक सूरत और एक भयानक शक्ल वो ह्यूमनिज्म की सूरत में हमारे सामने आ गई। अब इसके नतीजे में हुआ क्या, यानी इसकी कुछ और वजूहात भी हैं कि इस मुख्तसर वक्त में जिसकी तरफ हम नहीं जा सके, वरना दुनियाए ईसाइत पर जो असरात मैंने ज़िक्र किया कि यहूदियत के असरात थे, यूनानियों के असरात थे, इसी तरह दुनिया ईसाइत पर असरात जो हैं वो मानवियत के भी आए। मानवियत के जो फ़ारस का कदीम मज़हब था कि जिसमें नूर और जुल्मत का अलग अलग कंसेप्ट था और जिसमें खालिक खैर अलग और खालिक शर अलग का तसव्वुर था, कि अहरमन का तसव्वुर अलग है और यजदान का तसव्वुर अलग है। और ये तसव्वुर हमें नज़र आता है कि फिर दुनिया ईसाइत के अंदर भी एक बड़ी दराड़ और एक बड़ी खलीज की सूरत को इसने जो है वो इख्तियार किया, और जिसके नतीजे में दीन और दुनिया का बिल्कुल अलग अलग दायरा और दीन और दुनिया की बिल्कुल अलग अलग तकसीम जो है वो हमारे सामने आ गई। इस्लाम में तसव्वुर दीन क्या है? सैयद अबुल आला मौदूदी रहमहुल्ला ने आसान अंदाज में, सैयद अबुल आला मौदूदी रहमहुल्ला ने कुरान करीम की चार बुनियादी इस्तिलाहें, इबादत, रब, इलाह और दीन, तो उसमें इन चार बुनियादी इस्तिलाहात को आसान अंदाज में उन्होंने वाज़ह किया है, उन्होंने खोल खोल कर रखा है। हारूनुर रशीद के ज़माने में एक मरतबा एक जिंदीक को दरबार में बुलाया गया और उसके कत्ल का फ़ैसला सुना दिया गया था। उस शख्स ने हारूनुर रशीद के दरबार में कहा कि आप लोग मुझे तो कत्ल कर दोगे, लेकिन उन 4000 अहादीस का, उन 4000 रिवायात का क्या करोगे कि जो मैंने मौजूई मनघड़त रिवायात ख़ुद से घड़कर मैंने अहादीस के ज़खीरे में फैला दिए, उन 4000 रिवायात का आप क्या करेंगे? और हारूनुर रशीद रहमहुल्ला ने उस जिंदीक को ये जवाब दिया कि जो अहादीस तुमने घड़ी हैं, जो अहादीस तुमने ख़ुद से फैलाई हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक और हज़रत अबू इसहाक़ फराजी रहमहुमुल्ला, फरमाया कि वो एक ऐसी छलनी लगाएंगे कि जिस
छलनी के नतीजे में एक एक करके मनगढ़ंत हुरूफ को, मनगढ़ंत रिवायात को बिल्कुल अलग कर देंगे। ये दीन अपनी बुनियाद में और अपने बुनियादी खमीर और जौहर में ये इस्तेदाद और सलाहियत रखता है कि जिस तरह शहद किसी मिलावट को कबूल नहीं करता और जिस तरह दूध किसी मिलावट को कबूल नहीं करता, इसी तरह ये साफ शफाफ दीन जो है ये किसी मिलावट को कबूल नहीं करता। क़ुरान करीम की जिस आयत से भी गलत इस्तदलाल किया जाएगा, वो आयत खुद चीख चीख कर ये बात बताती है कि उससे ये इस्तदलाल गलत है, उससे किया जाने वाला ये इस्तदलाल बातिल है। और मनगढ़ंत मौजूई रिवायात को अलग करने के लिए, दीन की बुनियादों में जिसने तहरीफ का काम किया उसको अलग करने के लिए, अहले इल्म रासिखीन तफक्कुह फिद्दीन की दौलत से मालामाल माहिरीन वो अपने फ़राइज़ जो हैं वो अदा करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम की कई आयात में इस्लाम के इस कामिल तसव्वुर को, दीन के इस जामिया निज़ाम को, इसको आसान अंदाज में बयान किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, सूरह बकरा की आयत नंबर 256 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला के यहाँ पसंदीदा दीन वो क्या है, वो इस्लाम है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन कुफर बित्तागूत को, तागूत से बगावत और तागूत से इनकार को ईमान की मजबूत कड़ी करार देते हैं। वमन यकफुर बित्तागूत फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसका बिलउरवतिल वुस्खा लन फिसाम लहा, कि जिसने तागूत का इनकार किया और जिसने अल्लाह रब्बुल आलमीन पर, अल्लाह की ज़ात और सिफ़ात पर वो ईमान लेकर आया, तो उसने इस्लाम की दीन की मजबूत तरीन कड़ी को उसने थाम लिया और ये टूटने वाली नहीं है, ये बड़ी मजबूत और मुस्तहकम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह अमर अल्ला ताबुदु इल्ला इय्याह दालिका दीनुल क़य्यिम, सूरह यूसुफ में आयत नंबर 14 में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते कि हुक्म और फैसला वो किसका चलेगा, फरमान किसका चलेगा, सिर्फ अल्लाह का, अल्लाह के मासिवा और किसी की इबादत मत करो, यही मजबूत और मुस्तहकम दीन है। इसी तरह सूरह यूसुफ में ही अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह अमर अल्ला ताबुदु इल्ला इय्याह, अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम की मजीद आयात में भी इस हकीकत को, अल्लाह ताला की इबादत को, दीन के इस कामिल तसव्वुर को अल्लाह रब्बुल आलमीन वाजे करके खोल खोल कर बयान कर रहे हैं। कुल इन सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन ला शरीक लहू व बिदालिक उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन, कि दीन का कामिल तसव्वुर क्या है और इबादत का कामिल तसव्वुर क्या है, कि मेरी ज़िंदगी, मेरा जीना और मेरा मरना, मेरी इबादत और मेरी क़ुरबानी, यानी मेरी जानी इबादत हो या मेरी माली इबादत हो, मेरी ज़िंदगी हो या मेरी मौत हो, तो सब कुछ अल्लाह की रज़ा के लिए। दीन का अलग तसव्वुर, अलग दायरा नहीं है कि सिर्फ मस्जिद में इबादत हो, अल्लाहु अकबर सिर्फ मस्जिद के लिए नहीं है, अल्लाहु अकबर निज़ाम अदालत में भी है, अल्लाहु अकबर निज़ाम मईशत व मुआशरत में भी है, ये निज़ाम तालीम में भी है, ये निज़ाम तमद्दुन और तहज़ीब में भी है, ये निज़ाम अख़लाक़ में भी है, और ये निज़ाम रियासत और इज्तिमाई निज़ाम और हुकूमत में भी है, कि अल्लाह ताला की बालादस्ती हर जगह होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन की उलूहियत और अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना। कुल अफ़ग़ैर अल्लाह तअमुरूनी अबुदु अय्युहल जाहिलून, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी कहलवाया गया कि क्या तुम मुझे इस बात का हुक्म देते हो कि मैं अल्लाह ताला के अलावा किसी और की इबादत करूं, कि तुम कितने जाहिल हो। यानी ये कैसा अजीब तसव्वुर है कि इबादत अल्लाह के मासिवा किसी और के लिए हो। और फिर इबादत क्या है, शेखुल इस्लाम अहमद तकीउद्दीन इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ने भी इसको वाजे करके पेश किया और सैयद अबुल आला मौदूदी रहमहुल्लाह ने भी इसको वाजे करके बयान किया। शेखुल इस्लाम अहमद तकीउद्दीन इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह अपने रिसाला अल उबूदिया में फरमाते हैं अल इबादतु इस्मुन जामिउन लिकुल मा युहिब्बुहुल्लाहु व यरदाहु मिन अल अक़वाली वल आमाली अल बातिनति व ज़ाहिरा, फरमाया कि हर वो कौल और हर वो फ़ैल, ख़ा ज़ाहिरी आमाल हों या बातिनी आमाल हों,
कि जो अल्लाह ताला की रज़ा का सबब और अल्लाह ताला की खुशनुदी का ज़रिया हो। सेकुलरिज्म असलन शरीयत के अहकाम से रूगरदानी है और हुक्म बग़ैर मा अनज़लल्लाह है, अल्लाह ताला के मा सिवा किसी और के हुक्म के मुताबिक फ़ैसला करने की बात है। सैयद अबुल आला मौदूदी रहिमहुल्लाह कुरान करीम की चार बुनियादी इस्तिलाहें अपनी इस किताब में, कि जो अगर ये कहा जाए कि ये तफहीमुल कुरान का गोया मुकदमा है, एक तो तफहीमुल कुरान का मुकदमा सैयद अबुल आला मौदूदी रहमहुल्लाह ने लिखा है, लेकिन अगर तफहीमुल कुरान को पूरी तरह समझना हो और मौलाना की फ़िक्र को पूरी तरह समझना हो तो कुरान करीम की चार बुनियादी इस्तिलाहें इबादत, रब, इलाह और दीन आसान अंदाज में हमें दीन का कामिल तसव्वुर मालूम होता है। तो सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि कलाम अरब में लफ्ज़ दीन मुख्तलिफ़ मानी में मुस्तमल है, मुख्तलिफ़ मानी में इसको इस्तेमाल किया जाता है। गलबा और इख्तदार के लिए, फरमा रवाई के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कहा जाता है कि दिन तुल कौमा ए अज़लल तुहुम वस्ताबद तुहुम, कि मैंने किसी कौम को मुसख़र किया और मैंने अपना उन्हें अपना ग़ुलाम बनाया। और एक रिवायत में आता है कि अलकैसो मन दाना नफ्सहु वामिल लिमा बाद अलमौत, के सबसे दाना कौन शख्स है, सबसे ज़्यादा अक़ल रखने वाला वो कौन शख्स है कि जिसने अपने नफ्स को मग़लूब किया। दूसरा माना लफ्ज़ दीन का वो क्या है, इताअत। दिन तो हम फदानू, कि मैंने उन्हें मग़लूब किया और वो मुतीर बन गए, उन्होंने इताअत की। दिन तो रजुला ए ख़दम तो हो, कि मैंने दिन तो रजुला का मतलब क्या है कि मैंने उसकी खिदमत की, मैंने उसकी इताअत की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रिवायत में क्या फ़रमाया कि उरीदु मिन कुरैश, आपने अपने चचा जान से फरमाया कि मैं कुरैश से क्या चाहता हूँ, फरमाया कि कलिमतन, मैं इनसे एक कलिमा चाहता हूँ कि तु दीन बिहा अल अरबु ए तुतीउहुम व तखदाउ लहुम, एक कलिमा, अगर ये उस एक कलिमे के मानने वाले बन जाएँ तो अरब व अजम इनके मुतिया और इनके फरमा बरदार बन जाए। और वो कलिमा क्या था, वो कलिमा तौहीद था, कलिमा शहादत था, अल्लाह ताला की उलूहियत का और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार और एतराफ़ था। तीसरा माना और मफहूम लफ्ज़ दीन का जो इस्तेमाल होता है वो क्या है, शरीयत, कानून, तरीक़ा, रस्म और रिवाज के लिए यह लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। और चौथा मफहूम जो इस लफ्ज़ का, लफ्ज़ दीन का इस्तेमाल होता है वो क्या है, जज़ाउल अमल, बदला और मुहासबा। दिन ना हम कमा दानू, हमने उनसे बदला लिया, जिस तरह का उन्होंने काम किया हमने बदले में उनके साथ वही सलूक किया। कुरान करीम में लफ्ज़ दीन इन चारों मानी और मफाहिम में इस्तेमाल होता है। कुरान करीम की जो आयत मैंने आपके सामने आगाज़ में पढ़ी, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वमन यब्तगी गैर अल इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु वहुवा फिल आखिरत मिनल खासिरीन, और जो कोई इस्लाम के अलावा ज़िंदगी गुजारने का कोई और निज़ाम चाहेगा, ज़िंदगी का कोई और निज़ाम इख्तियार करेगा, तो वो उससे हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा और वह आखिरत में खुसरान और नुकसान तावान वालों में से होगा। दीन एक जामे इस्तिलाह है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की दावत पेश की। उस वक्त कुफर के मुआशरे में उन लोगों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ तरह की ऑफ़र्स दी। उन्होंने कहा कि अगर आप बीमार हैं माज़ अल्लाह तो हम आपका इलाज करवाने के लिए तैयार हैं, अगर आप माल और दौलत चाहते हैं तो हम आपके कदमों में लाकर ढेर कर देते हैं, अगर आप किसी आला हसब नसब की खातून से शादी करना चाहते हैं हम उसका एहतमाम कर देते हैं, अगर आप हमारे बड़े बनना चाहते हैं, सरदार बनना चाहते हैं तो हम आपको सरदार बनाने के लिए तैयार हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इख्तदार मतलूब था, लेकिन ऐसा इख्तदार नहीं कि जो इस्लाम का जो तसव्वुर रियासत है उसकी कुर्बानी के नतीजे में हो, बल्कि इख्तदार मतलूब था इस्लाम की बालादस्ती के लिए, इख्तदार मतलूब था दीन के गलबे के लिए और दीन की बालादस्ती के लिए इख्तदार मतलूब था। और हमें नज़र आता है कि कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको बयान किया, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से उनकी कौम के लोगों ने क्या कहा कि या शुएब असलातु का तमुरु का अन्नत्रु का मायाबुदु आबाउना औ अन्नफ़अल फ़ी अमवालिना मा नशा इन्नका ला अंतल हलीमुर रशीद, क्या कहा कि आप इनफरादी अपनी ज़िंदगी में आप नेकोकार हैं, आप
रास्तबाज हैं, पाकबाज हैं, तो अच्छी बात है, आप इबादत कीजिए इनफिरादी ज़िंदगी में। लेकिन आपकी ये इबादत क्या आपको इस बात का भी हुक्म देती है कि हम अपने आबा व अजदाद के दीन को छोड़ दें? क्या आपकी ये इबादत आपको इस बात का भी हुक्म देती है कि हम अपने माल में ख़ुद से तसर्रुफ ना करें? क्या अल्लाह ताला की तरफ से कोई कायदा ज़ाबता है और कोई लाह अमल है? तो उन लोगों के तसव्वुर में और उन लोगों की समझ में ये बात नहीं आती थी कि दीन तो एक इनफिरादी अमल है, तो ये दीन कारोबार में कब से दखील हो गया? इस्लाम का जो तसव्वुर है दीन का, वो दीन निज़ाम एतिकादात में भी है, वो इनफिरादी ज़िंदगी में भी है, और वो इज्तिमाई ज़िंदगी के तमाम दायरों के अंदर है, और वो उसमें दखील है, उसमें अल्लाह ताला के अहकाम हैं, और उसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सुन्नत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें दीन के इस कामिल तसव्वुर को समझने और इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बनाने और संवारने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।